लेकिन मोंटू गिलहरी एक बंद गली में फंस गया। अब अगर तेरी मौत भी चाहे तो भी तेरी मौत टल नहीं सकती। मारा गोली मारा। अगर हमरा प्यार में ताकत हुई ना तो आज ये बंदूक के गोली भी आई लव यू बोली। अरे साला तुम लोग पागल है क्या? तभी अचानक गबरू के अंदर दया आ गई और उसने बंदूक फेंक दिया। अरे दादा रे! और बंदूक बैल के सिर पर लगी और बैल तमतमा गया और गबरू पर टैंक की तरह टूट पड़ा। गबरू घर में भागा पर बैल दरवाजा तोड़कर उसे उड़ाते हुए ले जाने लगा। तभी मोंटू गिलहरी ने ये देखा कि पालक की खेत में गया और एक पालक का पौधा खा लिया। डॉन बनेगा डॉन। बैल की पूंछ पकड़कर घुमाने लगा और फिर बैल का हवा टाइट कर दिया और उस दिन से गबरू और मोंटू गिलहरी के बीच की दुश्मनी खत्म हो गई और दोनों पार्टनर बन गए।